सा गाना सुनना चाहते हैं आप? हमको इस वक्त कौन कौन सुन रहा है? तुमको पूरा इंडिया सुन रहा है। क्या हमारा राज्य, हमारा प्रदेश हमको सुन रहा है? हाँ भाई, मतलब इंडिया सुन रहा है तो राज्य तो सुन ही रहा होगा ना, मतलब जिला तो वैसे भी सुन रहा होगा। जितना पूछ रहे हैं उतना बताओ, क्या हमारा शहर हमको सुन रहा होगा? हाँ सर, आपका शहर भी सुन ही रहा होगा। क्या हमारे मोहल्ले वाले हमको सुन रहे हैं? भाई मतलब तेरे को कुछ परेशानी है क्या? मतलब किसी प्रॉब्लम में है क्या तू? क्या मेरी गली वाले मुझे सुन रहे होंगे? हाँ वो भी सुन रहे होंगे, लेकिन क्या हुआ बताइए ना, मतलब कुछ दिक्कत है, कुछ परेशानी है क्या आपको? क्या मेरे घर वाले मुझे सुन रहे होंगे? भाई तू ना बड़ा मेरे को ना उदास लग रहा है, मतलब तेरे को सुसाइड वगैरह के थॉट्स तो नहीं आ रहे ना? मतलब कुछ दिक्कत है तो बता मेरे को, मैं पूरा सॉल्व करूंगा। बोल क्या हो गया तेरे को? जितना पूछ रहे हैं उतना जवाब दो। आपको मतलब अपने घर वालों को कुछ मैसेज देना है क्या? हाँ, पिछले 1 घंटे से संडास में बैठे और यहाँ पानी नहीं आ रहा और हमारे पास कॉल भी नहीं लग रहा है। सालू अगर तुम सुन रहे हो